अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा चैनल नॉलेज ऑफ एवरीथिंग। आज मैं अपनी इस नई वीडियो में फैसलाबाद के रेलवे स्टेशन की वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें मैं आपको फैसलाबाद के रेलवे स्टेशन की के अवाम का रश और ट्रेनों की आमदोरफ्त के बारे में बहुत ही दिखाऊंगा। खूबसूरत मंजर ये आप फैसलाबाद देख रेलवे सकते हैं स्टेशन इस का। वीडियो में जो मैंने अभी जो बनाई ट्रेन गई है है वो आज। शालीमार गई है। अब ये ये आप देख पाकिस्तान सकते हैं खड़ी है। ट्रेनों की वो आमदोरफ्त, तीसरे प्लेटफॉर्म ट्रेनें पे खड़ी आगे हैं देखिए, स्टेशन पर वो गाड़ी मुल्तान एक्सप्रेस और जो है आवाम को मुल्तान कितना जाएगी। रश है यहाँ पे। वो तीसरे प्लेटफॉर्म पे खड़ी है। ये प्लेटफॉर्म 2 पे ये पहली ट्रेन खड़ी है जो ये वो मुल्तान मुल्तान एक्सप्रेस है। एक्सप्रेस खड़ी है। ये ये मुल्तान दूसरी जो है ये जाएगी। ये जो पाकिस्तान पाकिस्तान एक्सप्रेस, एक्सप्रेस जो कराची जाएगी। वो बहुत ही खूबसूरत ये देख मंजर सकते हैं आप फैसलाबाद कितना का रेलवे रश है स्टेशन। और बहुत खूबसूरत मंजर पेश कर रहा है रश देखिए, फैसलाबाद का बहुत रेलवे ज़्यादा स्टेशन। रश है। काफ़ी रश है यहाँ पे रेलवे स्टेशन पर। ये देख सकते हैं आप कितना रश है फैसलाबाद स्टेशन में। गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ हैं, बहुत रश है फैसलाबाद के रेलवे स्टेशन पर। गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ, गाड़ी आ रही हैं जा रही हैं। बहुत खूबसूरत मंजर फैसलाबाद के रेलवे स्टेशन से। काफ़ी रश और गाड़ियाँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियोज़।